हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय चैनल। आज बनाएंगे खट्टी मीठी चटनी जो हम बनाएंगे सेब से। चलिए फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, चटनी बनाने के लिए 2 एप्पल ले लिए हैं। इनको छील के पीस कर लेंगे। फ्रेंड्स, सेब को अच्छे से छील लिया, इसके पीस कर लेंगे। फ्रेंड्स देखिएगा, पीस अच्छे से कर लिए हैं सेब के। चलिए इसके लिए ऑयल गर्म कर लेंगे चटनी बनाने के लिए। फ्रेंड्स, पैन में 2 टेबल स्पून ऑयल ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, ऑयल भी अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें 1 टीस्पून जीरा ऐड कर देंगे। 1 पिंच हींग। फ्रेंड्स, जीरा भी अच्छे से चटकने लगा है। इसमें 10-12 काजू ऐड कर देंगे। 20-25 किशमिश भी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें कुछ मसाले ऐड कर देंगे। थोड़ी सी हल्दी ऐड कर देंगे। 1 टेबल स्पून धनिया ऐड कर देंगे पिसा हुआ। 1 टेबल स्पून इसमें सौंफ पाउडर ऐड कर देंगे। इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। हाफ स्पून काली मिर्च पाउडर। फ्रेंड्स, मसालों को 1 मिनट के लिए भून लेंगे। एक मिनट हो गया है फ्रेंड्स भूनते हुए मसालों को। इसमें एक सेब को ऐड कर देंगे। इसमें 1 टीस्पून नमक ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। फ्रेंड्स, एक छोटा चम्मच मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, 5 मिनट के लिए ढक के पका लेंगे लो फ्लेम पे। फ्रेंड्स देखिएगा, 5 मिनट हो गए पकते हुए सेब को। इसको इस तरह से मैश कर लेंगे हल्का हल्का। फ्रेंड्स, इसमें 1 कटोरी गुड़ ऐड कर देंगे। आप चाहो तो इसमें 1 कटोरी चीनी भी ऐड कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसमें। फ्रेंड्स, 1 छोटा चम्मच काला नमक भी ऐड कर देंगे। 1 छोटा चम्मच दालचीनी पाउडर। आधा चम्मच गरम मसाला ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, मसालों को सभी को मिक्स कर लेंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, 2 मिनट के लिए और पका लेंगे। गुड़ अच्छे से मेल्ट हो जाएगा इसमें। फ्रेंड्स, आप देख सकते हो इसका पानी अच्छे से जल गया है, पक गई है चटनी बढ़िया से। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे। फ्रेंड्स, इसमें खट्टा मीठा फ्लेवर है। इसमें 1 नींबू का रस ऐड कर देंगे। फ्रेंड्स, आपको सर्व करके दिखाती हूँ कितनी बढ़िया बनी है टेस्टी चटनी। फ्रेंड्स, इस तरह सर्दियों में फ्रेंड्स बना के खाइएगा। सर्दी जुकाम बुखार पास भी नहीं आएगा। फ्रेंड्स, आपको सर्व करके दिखाती हूँ चटनी कितनी टेस्टी बनी है। फ्रेंड्स, पूरी सब्जी किसी के भी साथ खाइएगा, बहुत ही टेस्टी लगती खाने में ये चटनी। फ्रेंड्स, खट्टी मीठी चटनी अगर रेसिपी अच्छी लगी हो थोड़ी सी भी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर।